राजगढ़ पिछले 24 घंटे से राजगढ़ जिले के सभी ब्लॉकों में रुक रुक हुए भारी बारिश से सभी नदी नाले उफान पर आ गए हैं। ऐसा ही एक वीडियो हमें ब्यावरा तहसील से मिला, जहां पर कोटिया खेड़ी गांव में बहते नाले के बीच एक प्रसूता को खटिया में लिटाकर नाले को पार करवाया। इस मौके पर सीएमओ मौके पर मौजूद, डिलीवरी सफल हुई। राजगढ़ खुजनर से दीपक पाल। हो गया आपको, हाँ हो गया आपको, आदर जा रहा है। अब ये देखो, अब दिक्कत नहीं आया, गाड़ी मिलेगा आपको। गाड़ी क्या? DMO साहब की गाड़ी।